अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? ठीक ठाक हो, खैरियत से हो? अच्छा, मैं एक कहवा बनाना आप लोगों को उसके मसाले बनाना बता रही, जो कि अभी मौसम सर्द है। और वैसे भी अगर आप कहवा पीते हैं या दूध वाली चाय पीते हैं तो उसमें ये चीज़ें आप इनको अपने पीस कर रख लेना है। ये आपको घर में सारी चीज़ें मिल जाएंगी। पुदीना, जो कि आप जानते हैं कि इससे पेट अच्छे से, यानी पेट की बादी और गैस वगैरह ख़त्म करते हैं। सेज, ये तो औरतों के लिए बेहतरीन पत्ती है, सेज पत्ती। और मर्दों और बच्चों के लिए वैसे भी बहुत अच्छी है क्योंकि ये बहुत दिमाग को तेज़ करती है। अच्छा, सूंड, सूंड पेट की गैस वगैरह के लिए सब्ज़ पत्ती है, इलायची। और ये गुलाब की पत्तियाँ, लेमन ग्रास, साथ में जैतून के, ये देखिए जैतून के पत्ते हैं। कहीं भी जैतून का दरख्त आप लोगों को मिले तो आप उसकी पत्तियों को आप लोगों ने उठा के धो के खुश्क कर लेना है। अच्छा, बड़ी इलायची, ये सीने में अगर ज़्यादा बलगम हो, रेशा हो तो ये उसको ख़त्म करती है, इन्फेक्शन के, सीने के इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। लौंग, जिस्म में दर्द ख़त्म करती है, सोजन ख़त्म करती है। दारचीनी, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है और हाई बीपी को भी कम करती है। बादिया ख़ताई, स्किन के लिए बेहतरीन चीज़, जिल्द को बहुत अच्छा साफ़ सुथरा रखती है। सौंफ, हाजमे के लिए बेहतरीन चीज़। और ये है ज़ाफ़रान, थैली में इसलिए रखी इसकी खुशबू ना उड़ जाए। ज़ाफ़रान ये भी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, ये स्किन को बहुत अच्छे से चमकाती है और यानी ग्लो करता है चेहरा। और तेज़पात, तेज़पात भी जिस्म में दर्दों को कम करती है, इसके ये फ़ायदे हैं। अच्छा, ये सारी चीज़ें हैं। और फिर आपने हल्दी भी लेना है। हल्दी तकरीबन आपने जितना भी आप वो करेंगे तो देसी हल्दी आपने साफ़ वाली, अच्छी वाली, ठीक है। इन सब को आपने पीस लेना है। पीस कर आपने पाउडर बना लेना है। पाउडर बना के आपने इसको बिल्कुल अच्छे से रखना है। पाउडर इस तरह से हो कि ज़्यादा मोटा भी ना हो, ज़्यादा वो भी ना। ये देखिए, ये मैंने इनको पीस के, क्योंकि ये मैं अपने लिए बना के रखती हूँ, सही। पत्ती वगैरह को आप मोटा मोटा वो कर सकती। आप इसको इस तरह से बनाकर पीस के पाउडर बना के रख लें। कहवा चाय पीना है तो आपने पानी बॉयल करना है, उसमें 2 चुटकी डालकर आप इसको कहवा बना लें। और अगर आप दूध वाली चाय पीते हैं तो दूध वाली चाय जब तैयार हो जाए तो लास्ट में आप उसमें 2 चुटकी या 1 चुटकी डालकर उसको बॉयल कर दें और उसके बाद आप इसको पिया करें। ये जिस्म के लिए बेहतरीन चीज़ है। और सर्दियों में ये कहवा और या मसाले वाला चाय आप लोग पी सकते हैं। और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है और सेहत के लिए भी अच्छी है। ये देखिए, आप तमाम चीज़ें आपको घर से मिल जाएंगी। पुदीना अगर नहीं है तो खुश्क कर लें। इलायचियाँ हैं, ये सारी चीज़ें आपने इसमें डालकर आपने इसको पाउडर बना के, और ये बिल्कुल मसाला ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आप इसे रख लेना, साल तक भी आप इसे रखेंगे तो ये ख़राब नहीं होगा। और बस ये है कि कहवा चाय आप लोग जब भी पिएँ बग़ैर चीनी वाला पिया करें, ताकि ये आपके जिस्म में ये हर्बल चीज़ें आपको नुकसान नहीं देंगी। बच्चों को, बुज़ुर्गों को, औरतें सब पी सकते हैं। ख़ासकर सर्दी, ज़ुकाम, गला ख़राब, जिस्म में दर्द, पाँव सूजना, इन सब में ये आपको फ़ायदा देगा। बहुत ख्याल रखना आप सब। अल्लाह हाफ़िज़।